संतोष दी प्रोजेक्ट मेकर। यह प्रोजेक्ट बड़े किचन वगैरह में जो होते हैं, होटल्स वगैरह के एग्जॉस्ट फैन होते हैं, वो एग्जॉस्ट फैन से इलेक्ट्रिकल एनर्जी को रिकवर किया जाता है। ये टेक्नोलॉजी में एग्जॉस्ट फैन से जो एग्जिट होता है विंड, वो विंड के आगे टरबाइन लगाया जाता है। तो ये टरबाइन घूमने के साथ ही जनरेटर से बिजली मिलती है। ये बिजली को हम बैटरी में स्टोर कर सकते हैं और ये स्टोर बैटरी से हम होटल्स वगैरह का जो भी नेसेसरी लाइट है वो हम चला सकते हैं विदाउट एनी कॉस्ट, फ्री ऑफ कॉस्ट चला सकते हैं, जिससे ये मैकेनिकल विंड लॉसेस होता है जिसको हम इलेक्ट्रिकल में रिकवर कर सकते हैं। ये एग्जॉस्ट फैन टेक्नोलॉजी हम घर के किचन में, होटल्स में, स्कूल कॉलेज के हॉस्टल वगैरह में लगा सकते हैं, जिससे हमें पोल्यूशन फ्री और रिन्यूएबल रिकवर्ड इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है। ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी हम ये बैटरी में स्टोर करते हैं और बैटरी से हम एक एलईडी बल्ब वगैरह हम चला सकते हैं। ये टेक्नोलॉजी को बड़े पैमाने पर किया जाए तो हम